जी अस्सलाम वालेकुम जी। ये एक पावर हमने तैयार की है CS 1200X। ये बॉडी भी हमारी खुद की तैयार है और पावर भी हमने खुद ही तैयार की है। ये आप अंदर का नज़ारा चेक करें जरा, देखें। ये मोनो किट लगी हुई है, 20 ट्रांजिस्टर लगे हैं, 10 इधर लगे हैं, 10 इधर लगे हैं। ये बड़ा हीटसिंक लगाया, ये साथ कूलिंग फैन लगा बड़ा 5 इंच वाला, ये भी कूलिंग फैन लगाया हमने। ये इसकी ड्राइवर किट लगी हुई है और इसके अलावा ये ट्रांसफार्मर 1.5/4 का, ये इसका करंट है 55/55, ठीक है। और इसके आगे आप आ जाएं, ये कैपेसिटर चेक करें कितने अच्छे कैपेसिटर हैं और जापानी कैपेसिटर हैं 10,000 UF 100 वोल्ट में। और ये ब्रिज लगाई, ब्रिज के साथ भी हमने हीट सिंक दे दिया, अभी ब्रिज गर्म ना हो। तो ये पावर आप चेक करें, इसकी लुक चेक करें कैसी है। मैं आपको ये चला के भी चेक करवा देता हूँ। ये आप चेक करें, चलती भी चेक करें इसके। ये ऑन होगी, ठीक है। इसके ऊपर म्यूजिक लगाते हैं हमको। जी तो ये पावर हमने चेक करवा दिया आपको। ये हमने भेजनी है इधर अहमदपुर सियाल, ठीक है। तो किसी भाई को पावर चाहिए हो तो हमारे साथ रब्ता कर सकता है। इससे ज़्यादा हैवी मिल जाएगी, इससे कम भी मिल जाएगी, ठीक है। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 0311693941। इसके अलावा हम मिक्सर भी तैयार करते हैं। ये हमारा खुद का मिक्सर तैयार हुआ है DP 1786, ठीक है। इसके अलावा रिपेयरिंग का भी काम तसल्ली बख्श किया जाता है। किसी भाई ने वैसे मालूमात लेनी हो तो हमसे ले सकता है।